फ्रिज को सजाना है पर पता नहीं कैसे फ्रिज मैग्नेट्स बनाने हैं। तो देखिए, मैंने आज आपके लिए ये फ्रिज मैग्नेट्स बनाए हैं जो आप आइडिया लेकर खुद भी बना सकते हैं। अगर ऐसे ही वीडियोस आपको चाहिए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मैं इसकी डिटेल वीडियो फुल लेंथ वाली वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी। थैंक यू ऑल।